बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल हैं। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक से दुआ है कि आप सब लोग खैरियत से हों। आज हम आप लोगों से शेयर करने जा रहे हैं आलू मटर और चिकन के चावल की रेसिपी, जो कि बहुत मज़े की है और स्पाइसी बनाए हैं हमने। सबसे पहले हमने जिसमें घी डाला और प्याज डाला है। लाइट ब्राउन होने पर हमने इसमें डाल दिया है चिकन। चिकन को हम अच्छे से भुनेंगे इसमें डाल के। प्याज को बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, लाइट ब्राउन करना है। चिकन डालने के बाद हल्का सा भूनने के बाद हमने इसमें डाल दिए हैं मटर। ये देखिए, हमने इसमें मटर डाले हैं। अब हमने चिकन के साथ साथ मटर को भी बुनाई करनी है और हमने इसके बाद मटर डालने के बाद हमने इसमें ऐड करने हैं आलू। कटे हुए आलू हमने ऐड कर दिया। अब हमने इन तीनों चीज़ों की बुनाई करनी है अच्छे से। और साथ में ऐड किया मसाला जाए, जिसमें ज़ीरा है, बड़ी इलायची है और दालचीनी है और लौंग है। और ये अब हमने ऐड किया है लहसुन का पेस्ट, और इसकी हमने अच्छे से बुनाई करनी है ताकि लहसुन की स्मेल ना आए और अच्छे से भून जाए। इसके बाद हमने ऐड किया इसमें सब्ज़ मिर्च और ये टमाटर का पेस्ट जो हमने ग्राइंड किया था, इसे हमने इसमें ऐड कर दिया है। सब्ज़ मिर्च और टमाटर का पेस्ट। मिर्चें अपने हस्बे ज़रूरत डालनी है, हस्बे जायका अपनी मर्ज़ी के हिसाब से। इसमें हमने सब्ज़ मिर्च डाली है और टमाटर डाले हैं पेस्ट बना के। और अब इसकी अच्छे से बुनाई की है। इसे अच्छे से भूनना है। भूनने के बाद हमने अब इसमें ऐड करना है चिकन पाउडर। चिकन पाउडर हमने थोड़ा सा इसलिए डाला है, थोड़े से स्पाइसी बनाने के लिए हमने बहुत कुछ चीज़ें इसमें ऐड की हैं। हमने ऐड किया है इसमें 1 चम्मच चिकन पाउडर। ये देखें, हमने इसमें चिकन पाउडर डाल दिया है और इसे हमने अच्छे से हिलाना है, अच्छे से भून जाए ताकि गोश्त आलू अच्छे से गल जाएं। और हमने इसमें अब नमक ऐड किया है। आपने नमक भी अपने हस्बे जायका ऐड करना है। हमने जिसमें 3 चम्मच नमक ऐड की। इसके बाद हमने अब इसमें अच्छे से इसकी बुनाई कर देनी है। और इसमें हमने डाले हैं सब रेड मिर्चें 1 चम्मच। और इसके साथ हमने थोड़ा सा डाला है सिरका ऐड किया है। सिरका खानों में डालना चाहिए, इससे जायका भी अच्छा बनता है और सुन्नत भी है इस खाने में सिरका ऐड करना चाहिए। और इसको हमने मज़ीद स्पाइसी बनाने के लिए चावलों में हमने डाला है सोया सॉस से हमारे चावल बने के मज़ीद स्पाइसी और मज़े के। और ये सोया सॉस डालने के बाद हमने इन्हें अच्छे से हिलाना है। और अच्छे से हिला के हमने अब इसमें ऐड किया है दही। ये हमने दही को बीट करके रखा हुआ था, 1 प्याली इसमें दही की डाल ली है। और अब हमने इन सब चीज़ों की दही डाल के अच्छे से बुनाई करनी है। ये देखें कितनी प्यारी लुक आ रही है सब चीज़ों की। चिकन भी ऑलमोस्ट गल गया है, आलू मटर भी तकरीबन गल चुके हैं। अब हमने इसमें मज़ीद डाला है इमली डालने के बाद इसे थोड़ा सा हिलाया है। अब हम इसमें ऐड तकरीबन हमारा चिकन और आलू मटर गल चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। ये हमारे थे 3 गिलास चावल, तो हमने इसमें 6 गिलास पानी के डाले हैं। तो पानी डालने के बाद अब हम इसे बॉयल होने के लिए रख देंगे। थोड़ी देर के लिए हम इसे बॉयल होने के लिए ढाँप के रख देंगे। उसके बाद हम इसके जब पकना शुरू हो जाएगा तो हम इसमें ऐड कर देंगे चावल। ये हमने चावल पहले से धो के भिगो के रखे हुए थे। अब हमने इसमें जो पानी था उसमें ऐड कर दिए हैं चावल डालने के बाद इन्हें अच्छे से हिलाना है ताकि चावल अच्छे से बराबर हो जाए, मिक्स हो जाए पानी में सारे। और ये देखें, ये हमारे चावल पकने लगे हैं, पानी पकने लग गया है। अब हम इसमें डाल दिया है गरम मसाला। हमने इसमें ऐड किया है 2 चम्मच गरम मसाले के। और ऐड करने के बाद ये चेक करें, ये पानी खुश्क हो रहा है। उसमें हमने ऐड किए हैं नींबू, कटे हुए नींबू डाले हैं ताकि हमारे चावल ज़्यादा से ज़्यादा स्पाइसी और मज़े के बने। उसके बाद नींबू डालने के बाद हमने इसे दम देने के लिए रख दिए हैं चावल। ये हम अब दम देने लगे हैं और तकरीबन 10 मिनट हमने दम दिए हैं। और ये हमारे चावल हो चुके हैं रेडी। चेक करें चावलों की कितनी प्यारी लुक आई है, बहुत ही मज़े के चावल बने हैं। आप सब लोग ट्राई कीजिएगा ये वाली रेसिपी। ये न्यू रेसिपी है जिसमें हमने सोया सॉस भी डाला है, नींबू, इमली, हर चीज़ डाली है। बहुत ही मज़े के बने हैं। ये हमने ऊपर डाला है एग डाला है बॉयल करके। ये रायता। आप हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा और चावल बना के बताइएगा कैसे लगे।